कफ सिरप नाँरे पुओ को विष देला शैतान साबत बापा काश औषध बदल में विष दे मारी अभियोग होती। एभली सांघातिक अभियोग आसी नवरंगपुर जिला कुंदई अंचल निजे शिशुर मां यह अभियोग आनी थाना एतला देइछंती। कुंदई पुलिस अभियुक्त बापा विश्वनाथ पंडा को गिरफ्त करिछि। रायघर ब्लॉक अंतर्गत जाड़ापारा कॉलोनी गाँव भजनाथ गंड बड़ झी गायत्री गंडर जड़े व्यक्ति सहित संपर्क थिला। सेमानक औरसर गोटे पुओ थिला। तेबे गायत्री अलगा होई अन्य जड़े युवक विश्वनाथ गंड को बह करथिले। गतकाली गायत्री पुओ को थंडा काश हेउथिबारु विश्वनाथ को औषध आनिबाकु कहिथिले। विश्वनाथ जड़े क्वाक से गाँ गाँ बुली लोकों को औषध दिए। विश्वनाथ गायत्री को आनी औषध देइथिले। तेबे औषध खायर किछि समय पर शिशुटीर बांती हेबा सह से गुरुतर होई पड़िथिला। ताकू संगे संगे डाक्तरखाना भर्ती करा जायतिला। सेठारे डाक्तर तांको मृत घोषणा करथिले। गायत्री एनी थाना अभियोग करबा परि पुलिस मृतदेह जबत करी अभियुक्त साबत बापा को गिरफ्त करिछि। कफ सिरप रे विष मिसा जायतिबा संदेह करा जाउछि। व्यवच्छेद रिपोर्ट आसिबा परे कारण जणा पड़िबो बोली पुलिस कहिछि। बेस करके कुंदई थाना नंबर केस 33 रेस्ट होती वाईसी पीके से तदंत कर जना पड़ी कि विश्वनाथ गंड से छुआ को आकाश गंड को कौन से मेडिसिन देवार तार मृत्युवरण होमें एक्यूज को अरेस्ट करके आज फरवर्ड कर बर्तमान तो तदंत चलती आम आरएफएसएल पठेला जना पड़ कौन एक्चुअली सारा विष ना कौन जना पड़।